الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم یہ دنیا امتحان گاہ ہے, یہ سیر گاہ نہیں, تماشا گاہ نہیں, آرام گاہ نہیں, یہ امتحان گاہ ہے. افسوس کہ ہم نے اس کو چراگاہ بنا لیا. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور دنیا کی زندگی دھوکے کی متاع ہے. یعنی کہ اس دنیا میں انسان کو دھوکے بہت لگتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دنیا فل آف illusions ہے. illusion کہتے ہیں کہ اگر آدمی گاڑی چلا رہا ہو گرمی کے موسم میں تو اسے دوپہر کے وقت سڑک کے اوپر پانی محسوس ہوتا ہے, اس کو سراب کہتے ہیں. تو پانی ہوتا نہیں, محسوس ایسے ہوتا ہے کہ جیسے سڑک کے اوپر پانی ہے, اس کو illusion کہتے ہیں. اگر دو ٹرینیں سائیڈ بائی سائیڈ کھڑی ہوں اور مسافر ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوں تو ایک ٹرین بھی چلے تو دوسری ٹرین کے بندے بھی سمجھتے ہیں کہ ہماری ٹرین چل پڑی, حالانکہ وہ ٹرین کھڑی ہوتی ہے, دوسری چل رہی ہوتی ہے. تو اس کو illusion کہتے ہیں کہ حقیقت کچھ ہو اور بندہ کچھ سمجھے. تو یہ دنیا کی زندگی دھوکے کا گھر ہے, اس میں بھی بہت دھوکے ہیں اور یہ لکھے پڑھے سمجھدار عقل مند لوگوں کو لگتے ہیں. چنانچہ دنیا میں دھوکہ یہ ہے کہ انسان ایمان سے محروم رہے یا اعمال سے محروم رہے, ایسی زندگی گزارے کہ یا تو موت کے وقت ایمان سے محروم ہو جائے یا پھر قیامت میں کوئی اس کا گریبان پکڑنے والا کھڑا ہو جائے. جو آدمی ایسی زندگی گزار کے جائے کہ اس کو قیامت کے دن شرمندگی ہو, وہ گویا دھوکے میں پڑا ہوا شخص ہے. آپ اس کرائٹیریا پر اپنے آپ کو دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ ہم میں سے کتنے لکھے پڑے ایسے لوگ ہیں جو آخرت کی تیاری صحیح طریقے سے نہیں کر رہے, وہ گویا دھوکے میں پڑے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے فرمایا یا اہل الغفلت والمال والسرور, اعلموا, جان لو, ان الدنیا دار الفناء والغرور, دنیا کی زندگی فنا ہونے والی ہے اور دھوکے کا گھر ہے. والآخرت دار البقاء والسرور, اور آخرت کی زندگی باقی رہنے والی اور خوشی کا گھر ہے. فذکروا فضیحة القیامة والصراط والنشور, قیامت کے دن اور پل صراط کے اوپر جب گزرنا ہوگا تو اس دن کی شرمندگی کو یاد رکھو. چنانچہ عقل مند انسان وہی ہوگا جو اس دنیا میں ایسی واچ فل اور ویجیلنٹ زندگی گزارے کہ وہ اپنے رب کے ہر حکم کو پورا کرے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر سنت مبارکہ کو پورا کرے, حتیٰ کہ وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر لے. تو ہمارا مقصد زندگی اللہ کو راضی کرنا تاکہ قیامت کے دن سرخروئی نصیب ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس معاملے میں ہمیشہ متفکر رہتے تھے. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام متواصل الحزن دائم الفکر, مستقل غم زدہ رہتے تھے, فکر مند رہتے تھے. یہ امت کا فکر تھا کہ ان کا آخرت میں کیا بنے گا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس امت میں سب سے آگے نکل گئے, ان کے بارے میں حدیث پاک کے الفاظ ہیں
رجل حزین، کہ وہ حزن و ملال والے انسان تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں نبی اسلام نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، ان کے بارے میں فرمایا کثیر البکا، بہت زیادہ روتے تھے، حتیٰ کہ آنسوؤں کے زیادہ بہنے کی وجہ سے ان کے رخساروں پہ نشان پڑ گئے تھے۔ اب یہ بات ذرا غور طلب ہے کہ اتنا روئے کہ چہرے پر لکیروں کے نشان محسوس ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے تو فرمانے لگے یا سفرا یا بریدا غر غیری، اے سونا اے چاندی میرے غیر کو دھوکہ دے، میں تیرے دھوکے میں پھنسنے والا نہیں۔ چنانچہ جتنے لوگ اس دنیا میں کامیاب زندگی گزار گئے یہ وہ تھے کہ جو فکر مند رہتے تھے اور آخرت کی تیاری میں لگے رہتے تھے۔ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ اگر کسی طالب علم کا امتحان ہو تو آپ دیکھیں گی کہ امتحان سے 2 مہینے پہلے وہ طالب علم مختلف تقاریب میں جانا چھوڑ دے گا، گیم کرنا چھوڑ دے گا، ہر وقت پڑھنا اس کا معمول بنے گا، کم کھائے گا، کم سوئے گا، دوست آئیں گے ملنے کے لیے ان کو بھی نہ کر دے گا، اور ہر وقت کتابوں میں مشغول رہے گا۔ کیوں؟ اس کو پتہ ہے کہ مجھے امتحان میں اپیئر ہونا ہے، آج محنت کروں گا کل اچھا نتیجہ ملے گا۔ چنانچہ جو تیاری اچھی کرتے ہیں یہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر مضمون میں 1+ لیتے ہیں، جن کا جی پی اے 9 سے اوپر چلا جاتا ہے۔ آج دنیا میں ہم اگر اسی طرح آخرت کے لیے فکر مند ہوں اور دن رات کے اوقات کو ضائع کرنے کی بجائے شریعت کے مطابق استعمال کریں تو یقیناً آخرت میں ہماری کامیابی ہوگی۔ چنانچہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے کہ ہر مومن کو اس دنیا میں 6 غم ہوتے ہیں، 6 غموں کے علاوہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو ہر مومن کو ہوں گے۔ سب سے پہلا غم کہ اہل و عیال ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ اللہ رب العزت قرآن مجید ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں۔ یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے۔ تو معلوم ہوا کہ اکثر جو غفلت زندگی میں آتی ہے یا مال کی وجہ سے یا اولاد کی وجہ سے۔ تو آپ دیکھیں کوئی آدمی کمانے کی وجہ سے حرام کھا رہا ہے تاکہ میرا پیسہ زیادہ بڑھ جائے، پیسے کی حرص ہے زکوٰۃ نہیں دے رہا، پیسے کی حرص ہے لوگوں کے ساتھ بددیانتی کر رہا ہے، اور کئی مرتبہ دنیا کے اندر عیش کا وقت گزارتا ہے اپنے بیوی اور بچوں کی وجہ سے، اس کو فرصت ہی نہیں ملتی۔ بیوی اور ٹی وی کو پورا وقت مل جاتا ہے، 5 وقت کی نمازوں کے لیے فرصت نہیں ہوتی۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں کہیں غفلت میں نہ ڈال دیں۔ ذرا اور ڈیٹیل پہ اگر چلے جائیں تو آپ دیکھیں کہ شادی بیاہ پہ انسان سنتوں کو بھول جاتا ہے، رسم و رواج اسے یاد رہ جاتے ہیں، وہ انسانوں کو خوش کرتا ہے، پروردگار کو ناخوش کر لیتا ہے، وہ دنیا کے سارے طور طریقے اپنا لیتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو بھول جاتا ہے۔ اسی طرح بعض عورتیں ہیں جن کو پردہ کرنا بوجھ نظر آتا ہے، اور پھر خاوند بھی ان کو اجازت دے دیتے ہیں بے پردگی کی زندگی گزارنے پر، یہ دھوکہ نہیں تو اور کیا ہے۔ ہمارے اکابر اس معاملے میں بہت زیادہ فکر مند رہتے تھے، خود بھی شریعت پر چلتے تھے، اہل خانہ کو بھی تلقین کرتے تھے، حتیٰ کہ سینا صدیق خانوں نے فرمایا کہ میں بیت المال سے سب سے کم پیسے لوں گا، اتنے کہ میری بس ضرورت پوری ہو جائے۔ چنانچہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی بیوی نے ایک مرتبہ کہا کہ بہت عرصہ ہو گیا
जी चाहता है कोई स्वीट डिश बनाने को। उन्होंने फरमाया, हर आम आदमी स्वीट डिश नहीं खा सकता, लिहाजा मैं सबका जिम्मेदार हूँ, मैं आम आदमी जैसी जिंदगी गुजारूंगा। बीवी कई दिन कहती रही, फिर बीवी ने सोचा कि क्यों ना मैं इसी महाना में से कुछ पैसे बचा के इसमें से फिर कुछ दिन हलवा बना लूं। चुनाचे एक दिन आप घर आए तो आपने देखा कि घर में रोटी के साथ हलवा भी बना हुआ था। आपने अहलिया से पूछा कि ये पैसे तुझे कहाँ से मिले। उसने कहा कि जी मैं अपने पैसों में थोड़ी थोड़ी बचत करती रही, हत्ता कि मैंने स्वीट डिश के पैसे बचा लिए और आज स्वीट डिश पकाई। आपने फरमाया कि अब साबित हो गया कि मेरा बैतुल माल में से इतना पैसा फालतू आता है, लिहाजा आपने अपने बैतुल माल के पैसे में से आइंदा उतने पैसे कम कर दिए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के पास फतुहात का माल आया तो बोतलों के अंदर बहुत बढ़िया था। आपकी अहलिया कहने लगी कि हजरत आप जैसे कहते हैं मैं तकसीम कर देती हूँ। फरमाया, नहीं आप न करें, कोई और करे। अहलिया ने कहा, क्या आप मेरे ऊपर एतमाद नहीं करते कि मैं ठीक ठीक तकसीम करूंगी। फरमाया कि हाँ, ये बैतुल माल का माल है, जब आप इसको तकसीम करने के लिए बैठेंगी तो उस वक्त आपके हाथों पे जो इतर लगेगा वो तो फालतू होगा, मैं नहीं चाहता कि इतना भी कुछ हिस्सा मेरे अहले खाना को बैतुल माल से ज्यादा मिल जाए। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने उमर रानो को मिलने के लिए आए। रात का वक्त था। उमर रानो ने पूछा, भाई अली कैसे आना हुआ, कोई सरकारी काम है या जाति मशवरा है। उन्होंने कहा, बस मैं जाति मशवरे के लिए आया हूँ। तो इस पर उमर लानो ने फूंक मारी और चिराग बुझा दिया, हर तरफ अंधेरा हो गया। अली रानो कहने लगे, भाई उमर, मेहमान के आने पे रोशनी जलाया करते हैं, रोशनी बुझाया नहीं करते। तो उमर लानो मुस्कुराया और कहने लगे, भाई अली आपने बिल्कुल सही कहा, मगर बात यह है कि मुझे और आपको जेब नहीं देता कि हम बैतुल माल के हम आपस में जाती गुफ्तगू करते रहें और बैतुल माल के पैसे का तेल जलता रहे। ये वो लोग थे जो इतनी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखते थे, इसलिए कि उन्हें पता था हमें क़यामत के दिन अल्लाह के सामने आखिर जवाब देना है। तो पहली बात कि इंसान ये सोचे कि कहीं अहलो अयाल की तरफ से तो इंसान गफलत में नहीं पड़ रहा। इसी अल्लाह ताला एक जगह कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुवल लकुम, बेशक तुम्हारी बाज बीवियां या तुम्हारी औलादे तुम्हारी दुश्मन है। कुरान ने जो दुश्मन का लफ्ज इस्तेमाल किया इसलिए, वो इसलिए कि उनकी मोहब्बत में आके तुम शरीयत के खिलाफ चलते हो, वो तुम्हारे दोस्त नहीं, तुम्हारे लिए दुश्मन है। तो जिस बीवी की वजह से, बच्चों की वजह से इंसान झूठ बोलता है, हराम कमाता है, शरीयत के खिलाफ काम करता है, ये बीवी बच्चे दोस्त नहीं, ये बीवी बच्चे दुश्मन है। और ये दुश्मन का लफ्ज कुरान मजीद ने इस्तेमाल किया, इसलिए अहले खाना की जिम्मेदारी कि वो अपने खामदों को कहें कि हमारी वजह से काम शरीयत के खिलाफ न करना। चुनाचे हमारे अकाबिर की जिंदगियों में ये बात लिखी हुई मिलती है कि जब शादी होती थी लड़की की तो खामिद के पास जाती थी तो शुरू में खामिद बातचीत की इब्तदा करता था तो वो उसकी बात गौर से सुनती थी। जब वो बात कर लेता था तो बीवी की तरफ से हमेशा एक बात होती थी कि मैं आपके पास आई हूँ, अब आप मुझे हलाल खिलाइएगा, मैं रूखी सूखी खा के गुजारा कर लूंगी, मैं जहन्नम की आग में नहीं जा सकती। तो दुल्हने अपने खामदों से पहली रात ये मुतालबा करती थी कि खुदा के लिए घर में हराम पैसा न लाना, न मैं खाना चाहती हूँ, न अपनी औलाद को आइंदा खिलाऊंगी। तो वो औरतें भी ऐसी थी। चुनाचे हमें चाहिए कि हम इस एंगल पर देखें कि कहीं अहले खाना की वजह से, माल कारोबार की वजह से, नौकरी की वजह से हम कहीं अपने रब को नाराज तो नहीं कर रहे। तो ये पहला गम है जो मोमिन के दिल में होता है। दूसरी बात कि दुनिया आखिरत से गाफिल न कर दे। चुनाचे कुरान मजीद ने फरमाया, वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी
ये धोखे का घर है। वाकई दुनिया की चमक दमक इंसान को इतना अपने अंदर मुतवज्जे कर लेती है कि आखिरत की तैयारी के लिए फुर्सत नहीं मिलती। कितने लोग हैं परिवार में बहुत तेज समझदार, पांच वक्त की नमाज की पाबंदी नहीं होती, उनसे अगर पूछे कि ये आप मस्जिद में नहीं आते तो जवाब देंगे क्या करें, बस कारोबार में मसरूफियत इतनी है, टाइम ही नहीं मिलता। इसलिए फरमाया अद्दुनिया सहारतुन, ये दुनिया जादूगरनी है। युफर्रिकु बैनल मरई व रब्बिही, ये बंदे और परवरदिगार के दरमियान जुदाई कर देती है। चुनाचे हारूत और मारूत जो जादू लाए थे, कुरान मजीद में उसका तज़किरा है, मुफस्सरीन ने लिखा कि वो जादू ऐसा जादू था कि मियां और बीवी के दरमियान जुदाई डाल देता था। ये दुनिया उससे बड़ी जादूगरनी हुई कि जो बंदे और उसके परवरदिगार के दरमियान जुदाई डाल देते हैं। चुनाचे हर चीज का नेमल बदल होता है, अल्लाह ताला का बदल कोई नहीं हो सकता। जो अल्लाह से जुदा हो गया अब उसके लिए कोई बदल नहीं। तो ये दुनिया ऐसी है, इसी हदीस पाक में फरमाया अद्दुनिया हुलूबतुन खर्दतुन, ये दुनिया बड़ी सरसब्ज है और बड़ी मीठी है। आम तौर पे आइसक्रीम इंसान खाए अपनी पसंद की कि वनीला मुझे जो है वो फला चाहिए फला चाहिए, तो फिर उसका जी एक कप खाने पे भरता नहीं है। ये और बात है कि इंसान ये सोचे कि भाई ज्यादा हो गई, गला ना खराब हो, मोटा ना हो जाऊं, मगर तबीयत भरती नहीं है, तबीयत चाहती है और खाई जाए। तो फरमाया कि दुनिया मीठी है, जितना मिलती जाए बंदे का दिल और करता है और करता है। नबी साहब ने फरमाया हत्ता के बंदे का दिल करेगा कि पूरा जंगल सोने का बना हुआ मुझे मिल जाता, और अगर वो मिल जाए तो ये बंदा कहता कि मुझे एक दूसरा जंगल भी सोने का बना हुआ मिल जाता। नबी साहब ने फरमाया वो भी मिल जाए तो ये तमन्ना करेगा काश इन जंगलों का बनाने वाला भी मैं होता। तो इसलिए इंसान के पेट को कब्र की मट्टी भरती है, दुनिया से कभी इंसान का पेट नहीं भरता। आप गौर करें, एक बंदा दुकानदार है, उसका अपना कोई स्टोर है। अब उसे आप कहें कि भाई आया करें मस्जिद में, कुरान का दर्स होता है, हदीस का दर्स होता है, सुना करें, वो कहेगा जी फुर्सत ही नहीं मेरे पास, टाइम नहीं मिलता। अब इसी बंदे को अगर कहा जाए कि जनाब हम आपको एक स्टोर और बना के देते हैं क्या आप चला लेंगे, कहना खरी मैं बिल्कुल वक्त निकाल लूंगा। तो भाई अगर दूसरा स्टोर चलाने के लिए ये वक्त निकाल सकता है तो मस्जिद में आके दर्स सुनने के लिए वक्त क्यों नहीं निकाल सकता। इससे मालूम हुआ कि हम वाकई दुनिया के पीछे हाथ धो के पड़े होते हैं, जरूरियात से बहुत ज्यादा हमारे पास होता है। तो हमें तो चाहिए कि अब शरीयत की पाबंदी करें, मगर हम आखिरत की तैयारी को छोड़ते हैं और दुनिया ही के ऊपर इतना खुश होकर बैठते हैं कि जैसे ये हमेशा यही रहेगी। कुरान मजीद ने इसलिए तो कहा कि ऐसे घर बनाते हैं लअल्लकुम तखलुदून, कि जैसे तुमने हमेशा हमेशा इन्हीं घरों में रहना है। हालांकि ये तो आरजी घर हैं, बिल आखिर दुनिया से इंसान चला जाएगा। एक दफा हमारी मुलाकात एक बूढ़े से हुई जिसकी उम्र 85 साल थी, तो उसको इस हाजिस ने कह दिया कि जी आप अब तो फारिग हैं, नमाज की पाबंदी किया करें। तो उसने अपने घुटने पे हाथ रखा और कहा कि पीर साहब दुआ करें ये घुटने की दर्द ठीक हो जाए, मैं नमाज शुरू कर दूंगा। अजीब अजीब, यानी 85 साल में जो घुटने की दर्द के ठीक होने के इंतजार में है कि फिर मैं नमाज पढ़ूंगा, इसको धोखा ना कहेंगे तो और क्या कहेंगे। चुनाचे एक मरतबा एक साहब से मुलाकात हुई, वो ब्यूरोक्रेट थे और सख्ती लेवल के आदमी थे। उस मुलाकात में इस आजिज ने कहा कि जब तो आपकी रिटायरमेंट हो गई तो अब आप जो है तो पांच वक्त की नमाज और तिलावत वगैरह इनकी पाबंदी करें। तो उन्होंने आगे से अपने पोते को उठाया हुआ था जो तकरीबन 1 साल का था, तो वो कहने लगे पीर साहब मैंने अपने दिल में एक इरादा कर लिया है, अहद कर लिया है। मैंने पूछा क्या, कहने लगे अहद ये किया है कि मैं अपने इस पोते को हाफिज बनाऊंगा और जिस दिन ये इमामत करवाएगा बस मैंने पांच वक्त की फर्ज नमाज उस दिन से शुरू कर देनी है। मैं इतना हैरान हुआ कि उसका चेहरा देखता रहा
कि दुनिया के मामले में ये सेक्टी लेवल का आदमी है और दीन के मामले में इसकी ऐसी मत मारी गई, क्या इसको यकीन है कि ये बच्चा जवान होगा, क्या इसको यकीन है कि ये बच्चा हाफिज बनेगा, क्या इसको ये इतला मिल गई कि जब ये पहली बार कुरान सुनाना शुरू करेगा तो उस वक्त तक खुद सेक्टी साहब जिंदा रहेंगे, क्या पता पहले मौत आ जाए। तो इसलिए ये धोखा इसी को तो कहते हैं कि बंदे ने सोचा होता है। चुनाचे कितने दोस्त हमें ऐसे भी मिलते हैं, और जी मैंने नियत कर ली है मैं इंशाल्लाह हज पे जाऊंगा ना, तो मैं उस वक्त से बस चेहरे पे सुन्नत सजा लूंगा। भाई हज पे जाओगे या नहीं कौन जानता है, अगर सुन्नत सजानी है तो आज से सजाओ, मगर इंसान को ये धोखा होता है कि आज की बजाय कल, आज की बजाय कल। तो फरमाया कि दुनिया कहीं इंसान को आखिरत से गाफिल न कर दे। चुनाचे एक बुजुर्ग फरमाते थे, मिस्कीन इब्न आदम, ए इब्न आदम तो कितना मिस्कीन है, लिबासहु कफन, जिसका लिबास कफन है, मरकबहु जनाजा, जिसकी सवारी जनाजा है, वलदहु यतीम, उसके बच्चे यतीम होने वाले हैं, मंजिलहु कबर, कबर उसकी मंजिल है, फिराशहु तुराब, जिसका बिस्तर मिट्टी का बना हुआ है, हलालुहा हिसाब व हरामुहा अजाब, हलाल होगा तो उसका भी हिसाब देना पड़ेगा और अगर हराम होगा तो फिर पक्का अजाब होगा। अल्लाह अकबर कबीरा। तीसरा फरमाते थे कि ये गम होता है इंसान को कि शैतान आमाल को बातिल ना कर दे। चुनाचे ये मुस्तकिल एक फिक्र है कि हमारा पक्का दुश्मन जिसका नाम शैतान है वो हमारे पीछे पड़ा हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में वाज़ेह लफ्ज़ों में फरमाया, इन्न शैतान लकुम अदुवन फत्तखिज़ुहु अदुवा, कह लोगो शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसको दुश्मन ही बना के रखो। चुनाचे ये शैतान हमारे पीछे पड़ा रहता है और हमें आमाल से महरूम करता है। अब जरा गौर करना कि ये कैसे आमाल से महरूम करता है। तीन तरीके हैं, ये बात बहुत अच्छी तरह जहन में बिठा लें कि शैतान के तीन तरीके हैं जिन तरीकों से वो इंसान को आमाल से महरूम करता है। सबसे पहला तरीका कि वो नेक अमल करने के बारे में जहन में डालता है कि अच्छा कर लेना, ये नहीं कि अभी नहीं कर लूंगा, मैं कल से नमाजी बन जाऊंगा, बस मैं आइंदा जब पहला साल शुरू होगा तो नए साल से मैं ये करूंगा, मैं हज शुरू करूंगा तो उस वक्त से मैं तौबा कर लूंगा। ये जो है ना सौफ अफाल, मैं कल करूंगा, फरमाया हलक अल मुसव्विफून, कल करने वाले हलाक हो गए। कौन जानता है जिंदगी में कल आएगी या नहीं आएगी। तो सबसे पहले तो वो मुअख्खर करवाता है, अच्छा कल से ये शुरू करेंगे। और आप अगर गौर करें तो वाकई इंसान ऐसे ही करता है, कोई भी काम हो नेकी का, अच्छा कल से शुरू करेंगे, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है, अच्छा पहली तारीख से हम इंशाल्लाह कुछ सदका देंगे। यानी नेकी के बारे में ये नहीं कि अभी शुरू करें। हमारे बुजुर्गों का तो ये हाल था कि एक बुजुर्ग नहाने के लिए बैतुलखला में गए तो वहां से उन्होंने अपनी बीवी को आवाज दी, तो अभी उन्होंने जिस्म के पूरे कपड़े नहीं उतारे होंगे, तो बीवी ने पूछा क्या मामला, कहने लगे वो जो मेरी सलवार कमीज है उसकी जेब में इतने पैसे हैं, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दो, मैंने सदके की नियत कर ली। खैर बीवी ने सदका कर दिया। जब ये नहा धो के आए तो बीवी ने कहा कि इतनी भी जल्दी क्या थी कि बैतुल खला से कि आपने गुसल खाने से मुझे बात की और कहा कि इसको कर दो। फरमाने लगे कि मेरे दिल में नियत तो आ गई थी, बस मुझे ये डर हुआ पता नहीं गुसल मुकम्मल होने तक मेरी जिंदगी बाकी है या नहीं। मैंने कहा कि मेरे नेक काम में देर नहीं होनी चाहिए, मैंने इसीलिए अपने पैसे उसी वक्त फकीर के हाथ में पहुंचा दिए। तो हमारे अकाबिर तो इस तरह फौरन नेकी करते थे, लेकिन हम नेकी के मामले में आज कल और आज कल करते रहते हैं और इसलिए कितनी नेकियों से हम महरूम रह जाते हैं। तो शैतान का पहला हरबा कि नेकी का काम फौरन नहीं करने देता, मुअख्खर करवाता है, डिले करवाता है जितना हो सके। फिर दूसरी बात
कि अगर इंसान आमाल करने लग जाए तो शैतान आमाल के दौरान वसवसे डालता है और इंसान को कंसंट्रेशन से अमल नहीं करने देता। इसको पता है कि अगर कंसंट्रेशन के साथ इसने नमाज पढ़ ली तो इसको तो बहुत ज्यादा सवाब मिलेगा, इस पर तो सोने का भाव लग जाएगा, लिहाजा इसके दिल में वसवसे डालो ताकि ना इसकी तवज्जो रहेगी और इसकी नमाज के ऊपर लोहे का भाव लगेगा। और कई मरतबा तो इतने शैतानी वसवसे होते हैं अल्लाह ताला मट्टी के भाव भी नमाज कबूल नहीं करते। तो दूसरा अटैक ये करता है कि वो जब अमल करे इंसान तो अमल के दौरान उसके दिल के अंदर वसवसे डालता है ताकि इसको यकसुई ना मिल सके, ये नमाज को खुशू और खुजू से न पढ़ सके। इसी तरह तिलावत बंदा करने बैठे, आप देखें कि आगे पीछे कोई भी ऐसी मुश्किल नहीं होती, जरा तिलावत करने बैठो बच्चों को भी बहका के साथ कर देगा और खामिन का भी उसी वक्त फोन आ जाएगा और सहेलियों के भी उसी वक्त फोन आ जाएंगे, सारे दुनिया के काम उसी वक्त आ जाते हैं। कि क्या होता है, असल में शैतान लोगों के जहन में बात डाल रहा होता है और उसको ये तवज्जो उसकी हटा रहा होता है ताकि यकसुई से कुरान मजीद की तिलावत ना कर सके। तो शैतान का पहला हरबा के अमल करने में लेट करवाना, जी मैंने चेहरे पे सुन्नत तो सजानी है शादी के बाद सजाऊंगा, और अगर नौजवान लड़का ऐसा करने लगे तो माँ बाप कहते हैं अच्छा रखनी है तो शादी के बाद बेशक रख लेना। ये जो कल की बात आइंदा की बात, ये 100% शैतान का हमला होता है। दूसरी बात, अमल करने के दौरान तवज्जो का ना होना, ये शैतान का दूसरा हमला। और अगर बंदा अमल कर ले तो शैतान पीछे नहीं हटता। अब शैतान तीसरा हमला ये करता है कि किए हुए अमल को जाया करवाता है। भाई किए हुए अमल कैसे जाया होते हैं, सुभान अल्लाह, किए हुए अमल हसद की वजह से जाया होते हैं। नबी ने शाम में इरशाद फरमाया अल हसद याकुल अल हसनात कमा ताकुल नार अल हतब, जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है हसद इंसान की नेकियों को इस तरह खा जाता है। अब बताएं कि की हुई नेकी है जाया करवा दी, या कोई शिरकिया अमल या बात करवा देता है, इसलिए कि कोई भी शिरकिया काम करने से लयहबतन्ना अमलु, कुरान मजीद में है कि पिछले सारी जिंदगी के अमल जाया हो जाते हैं। या किसी की गीबत करवा दी, तो गीबत करवाने से क्या होता है कि इस बंदे के नेक अमल किसी और को दे दिए जाते हैं, गोया ये अमल से महरूम हो गया। अब बताएं हमारे दिल में कितनों के बारे में हसद है, कितनों के बारे में कीना है, कितनों की हम गीबत करते हैं और कितनी बातें ऐसी कर जाते हैं जो शिरकिया होती हैं, तो अमल कहाँ बचे। तो ये शैतान का हमले का तीसरा जो है वो हिस्सा होता है। तो तीन मुख्तलिफ तरीकों से शैतान इंसान के अमलों को जाया करवा देता है और क़यामत के दिन इंसान उठेगा उसके पास एक नेकी भी नहीं होगी। तो मोमिन को जो छह गम होते हैं उनमें पहला गम अहलो अयाल जिक्र से गाफिल न कर दें, दूसरा गम दुनिया आखिरत से गाफिल न कर दे, तीसरा गम शैतान आमाल को बातिल न कर दे, चौथा गम इकरामन कातिबीन नाफरमानी न लिख लें। चुनाचे अहलुल्लाह के दिल में ये भी हर वक्त फिक्र होती है कोई अमल हमसे ऐसा ना हो कि फरिश्ते हमारा गुनाह नामे अमाल के अंदर लिख लें। फरमाया इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो किरामन कातिबीन को गुनाह लिखने का मौका ही नहीं देते। चुनाचे इमाम रब्बानी हजरत मुजद्दद अलसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस उम्मत में कई ऐसे भी बुजुर्ग गुजरे हैं कि 20-20 साल तक गुनाह लिखने वाले फरिश्ते को उनके नामे अमाल में गुनाह लिखने का मौका नहीं मिला। सुभानअल्लाह, ये कैसे खुशनसीब लोग थे। इसका क्या मतलब कि वो फरिश्ते बन गए थे कि गुनाह होता ही नहीं था, नहीं वो इंसान ही थे। हाँ उनके अंदर दो सिफतें थी, पहली सिफत कि वो आम तौर पर गुनाहों से बचते थे और अगर बिलफर्ज तकदीर अगर कोई सरजद भी होता था तो वो तौबा में देर नहीं करते थे, फौरन तौबा ताकि गुनाह लिखने वाले फरिश्ते के लिखने से पहले
वो गुनाह माफ हो जाए। अब हम कोताही ये करते हैं कि अव्वल तो गुनाह कर लेते हैं और दूसरा तौबा में देर करते हैं, हालांकि गुनाह लिखने वाला फरिश्ता दो पहर तक इंतजार करता है, यानी गुनाह करने के तकरीबन 6-8 घंटे तक फरिश्ता गुनाह नहीं लिखता। अगर इस दौरान उसने तौबा कर ली तो लिखता ही नहीं, अगर तौबा ना की तो फिर लिख लेता है। अब हमारी गफलत की इंतहा देखो, एक गुनाह कर लिया और फिर फरिश्ते को लिखने का मौका भी दे दिया, तो एक कोताही नहीं दो कोताहियां की हमने। अब्दुल इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का किस्सा लिखा है, अल मरअतु मुतकल्लिमतु बिल कुरान। एक औरत उनको मिली जो हर बात का जवाब कुरान मजीद की आयत से देती थी। जितनी बातें इन्होंने की उसने हर बात के जवाब में कुरान की आयत पढ़ी। फिर इन्होंने उसके बेटे से पूछा कि तुम्हारी वालदा का क्या मामला। वो कहने लगा कि मेरी वालदा कुरान की हाफिजा है, हदीस की आलिमा है, और इसके दिल में क्यामत के दिन का इतना खौफ है कि पिछले 20 साल से कुरान के अल्फाज के सिवा कोई लफ्ज इसके मुंह से नहीं निकला कि कहीं क्यामत के दिन मुझे अल्लाह के सामने जवाब देना होना पड़ जाए। अब सोचें अगर ऐसी औरतें क्यामत के दिन खड़ी होंगी कि 20-20 साल तक कुरान के सिवा कोई लफ्ज उनकी जुबान से नहीं निकला होगा, तो वहां हम भी खड़े होंगे हर वक्त टर टर करने वाले, इसकी बात चली तो कमेंट्स फड़का दिए, उसकी बात चली तो दो बातें बोल दी, फिर बताएं क्यामत के दिन हमारा क्या बनेगा। आज तो किसी को बुरा कह दिया आसान है, कल जब क्यामत के दिन अल्लाह ताला खड़ा करके पूछेंगे बताओ तुमने फलां को जलील क्यों कहा था, बताओ तुमने फलां को कमीना क्यों कहा था, बताओ तुमने फलां को बेईमान क्यों कहा था, साबित करो, बताएं उस वक्त हमारा क्या हाल होगा जबकि अंबिया भी थर्राते होंगे। तो वाकई हम इस सिलसिले में बहुत कोताही करते हैं कि हम गुनाह भी कर बैठते हैं और फिर किरामन कातबीन को लिखने का मौका भी दे देते हैं। हमें चाहिए कि अव्वल अल्लाह से हिफाजत मांगे कि हम गुनाह ही न करें, और दूसरा अगर सरदर्द हो जाए तो फौरन तौबा करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्नमा तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीन यअमलूना सूअ बिजहालतिन सुम्म यतूबून मिन करीब, कि जहालत की वजह से वो ऐसा अमल कर तो बैठते हैं मगर फौरन तौबा करके अपने अल्लाह को मना लेते हैं। पांचवा गम जो मोमिन को इस दुनिया में होता है वो ये कि मलकुल मौत कहीं गफलत में ना पकड़ ले, कि ऐसा ना हो कि हम गाफिल हों और अचानक मलकुल मौत हमारी रूह निकालने के लिए आ जाए। चुनाचे वो हर वक्त अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहते थे, फरमाते थे जो दम गाफिल सो दम काफिर, जो सांस गफलत में गुजर गया गोया कि वो सांस कुफर की हालत में गुजर गया, तो एक लम्हा भी इंसान अल्लाह से गाफिल ना हो। चुनाचे कितने लोग होते हैं कि जिनको अचानक मौत आ जाती है, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होता कि हमें इतना जल्दी मौत आ जाएगी, लेकिन अल्लाह की तरफ से लिखा हुआ ऐसा है। आज गौर करें एक्सीडेंट में कितने लोग मरते हैं, कितने लोग हैं हार्ट अटैक हुआ और उसी वक्त फौत हो गए, अचानक मौत आ जाती है, ब्रेन हेमरेज हुआ और उसके बाद कोमा में चले गए, तौबा की फुर्सत नहीं मिली। मौत कब आनी है ये इंसान नहीं जानता। चुनाचे कराची में एक आदमी बिजली की तार का काम कर रहा था, पांचवी मंजिल पर पौन जो फिसला तो वो पांचवी मंजिल के नीचे जमीन पे आ गिरा, मगर अल्लाह की शान देखें, ना उसको जख्म आया ना उसकी हड्डी टूटी ना कोई और ऐसा मसला हुआ। ऐसे लगता था जैसे किसी ने हाथों पे उसको लेकर जमीन पर लिटा दिया। अब वो भी बड़ा खुश, घर वाले भी बड़े खुश, लोग आके मुबारकबाद देने लगे। दो दिन गुजरे कि उसके दो दोस्त आए उससे मुलाकात करने के लिए, उन्होंने भी मुबारकबाद दी और कहा उनमें से एक ने कि यार तुम्हें अल्लाह ने नई जिंदगी दी तो हमें मिठाई तो खिलाओ। वो कहने लगा ये मेरे घर के बिल्कुल सामने एक स्वीट की शॉप है, मैं अभी आपके लिए वहां से ना ताजा मिठाई लेके आता हूँ। ये कह के वो अपने ड्राइंग रूम से घर आया कि ताकि पैसे ले और दुकान पर जाए, तो घर में फर्श ताजा ताजा धोया हुआ था। जो उसने बाहर निकल के पांव रखा, पांव फिसला,
सर के बल गिरा और वहीं उसकी मौत आ गई। वाह अल्लाह तेरी कुदरत। पांचवी मंजिल से जमीन पर गिरता है, क्योंकि वक्त नहीं आया तो महफूज रहता है, और जब वक्त आ गया तो गीले फर्श के ऊपर पौर जो है फिसलता है और बंदे को मौत आ जाती है। तो किसको पता कि मौत का वक्त कब है? इसलिए हर वक्त इंसान मौत के लिए तैयार रहे। कहते हैं हज़रत ख्वाजा फ़ज़लुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह इत्र का काम करते थे, और नौजवान थे और अपनी गफलत की जिंदगी थी आम जैसे होती है। एक दिन बैठे हुए थे कि एक बूढ़ा आया और आकर ना इनकी इत्र की शीशियों को देखने लगा। तो इन्होंने उससे पूछा, बाबा क्या देखते हो? उसने कहा कि मैं देख रहा हूं कि तुम्हारी जान इतनी शीशियों में अटकी हुई है, ये जान कैसे निकलेगी? इनको गुस्सा आया, इन्होंने कहा जैसे आपकी निकलेगी वैसे मेरी निकलेगी। जब ये कहा तो उस बूढ़े ने चादर उसके पास थी वहीं जमीन पर लेट गया और कहने लगे मेरी तो यूं निकलेगी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब इन्होंने आगे बढ़ के देखा तो वो फौत हो चुका था। ये वाकया था जिस पर इन्होंने तौबा की और फिर ये नेक बने, और फिर इन्होंने तज़किरतुल औलिया जैसी मकबूल किताब लिख दी। चुनाचे एक बुजुर्ग थे, उनकी कुछ कैफियत आखिरी लम्हात वाली थी, तो वो चारपाई पर अल्लाह से लौ लगाए लेटे हुए थे। उनकी एक बेटी थी, छोटी सी, उसकी उम्र थी कोई 2.5 साल 3 साल, अपने बाप से बहुत मोहब्बत करती थी। तो वो बेटी कमरे में आई और अब्बू से कहने लगी, अब्बू आप आंखें खोलें, आप जागे, आप मेरे साथ खेले। मगर वो तो खामोश उसी तरह लेते रहे, उन्होंने कोई रिस्पॉन्ड ना किया। अब इस पर वो छोटी सी बच्ची जो थी वो उनसे रूठ गई, अब्बू आप मुझसे नहीं बोलते, अच्छा मैं आपसे नहीं बोलती, और दूसरे कमरे में जाकर रोना शुरू कर दिया। माँ ने पूछा, बेटी क्यों रोती हो? उसने कहा, अब्बू मुझसे नहीं बोलते, मैं अब्बू से नहीं बोलती, मैंने काटी कर दी। तो माँ उसको उठा के ले आई और अपने मियाँ से कहने लगी, देखे ना ये हफ्सा आपसे नाराज हो गई है, आप क्यों नहीं आंखें खोलते, क्यों नहीं इससे बातचीत करते? जब बीवी ने ये कहा तो हामिद ने आंख खोली, फरमाया, कौन सी हफ्सा और कैसी हफ्सा, हमने तो अपने यार को मना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और उनकी वफात हो गई। जिन्होंने मेहनतें की होती हैं मौत के वक्त वो मखलूक को कहां पहचाने, फिर तो वो यही कहेंगे मौत के वक्त, कौन सी हफ्सा और कैसी हफ्सा, हमने तो अपने यार को मना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो इंसान ऐसी जिंदगी गुजारे कि मौत के वक्त उसको ईमान पर जाने की सआदत नसीब हो जाए। अब इसका एक जो है वो हल सुन लीजिए। हदीस पाक में आता है कि जो बंदा मिसवाक की पाबंदी करता है, यानी वुजू करते हुए मिसवाक करना सुन्नत मुबारक है, जो इसकी पाबंदी करता है, तो हदीस पाक में है कि सुन्नत मिसवाक की पाबंदी करने से अल्लाह ताला आखिर वक्त में उसको दो इनाम देते हैं। पहला इनाम मलकुल मौत आते हैं और शैतान को मारकर उस बंदे से दूर भगा देते हैं कि ये आखिरी वक्त में कहीं खलल न डाल दे, और दूसरा उस बंदे को बता देते हैं कि तुम्हारी रूह कब्ज करने के लिए आया हूं ताकि वो कलमा पढ़ सके। अब बताएं कि मिसवाक की सुन्नत की पाबंदी पर कितना बड़ा इनाम मिला, एक तो शैतान को, बदबख्त शैतान को भगा दिया गया, और दूसरा कलमा याद दिला दिया गया। काश कि अल्लाह ताला हमें भी कलमे के साथ इस दुनिया से जाने की तौफीक अता फरमाए। और दूसरा हमारे बुजुर्गों ने लिखा है कि जो अल्लाह वालों की सोहबत में रहता है, उनसे ताल्लुक जोड़ता है, तो फरमाया कि ला यशका जलीसहुम, उनके पास बैठने वाला बदबख्त नहीं होता। और मुहद्दिसीन ने लिखा कि बदबख्त वो होता है जो आखिरी वक्त में ईमान से महरूम हो जाए। अब जब हदीस में नबी ने सामने फरमाया कि अल्लाह वालों से ताल्लुक रखने वाला बदबख्त नहीं होता, इसका मतलब कि इसकी बरकत से अल्लाह आखिरी वक्त में फिर कलमे की तौफीक अता फरमा देते हैं। छठा गम जो मोमिन को इस दुनिया में होता है वो ये कि कहीं किसी अमल पर अल्लाह ताला नाराज ना हो, और अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर इंसान को ईमान से महरूम न कर दे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं,
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون کہ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں نیکیاں کر رہے ہوتے ہیں ہم آہستہ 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 ان کو درجہ بدرجہ اس طرح نیچے اتارتے ہیں ان کو پتہ بھی نہیں چلتا اور وہ نیکیوں سے محروم ہو جاتے ہیں. یہ ایک ایسا غم ہے جو ہر مومن کے دل میں ہے, اسی لیے آخری لمحے تک بندہ اپنے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت تھا تو آپ فرماتے تھے لا, پھر کہا لا, پھر کہا لا, تب یہ سنبھل گئی تو شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت پورا کلمہ کیوں نہیں پڑھ رہے تھے, صرف لا لا پڑھ رہے تھے. فرمایا کہ نہیں, بات یہ ہے کہ اس وقت شیطان میرے سامنے آیا اور کہنے لگا احمد بن حنبل تو ایمان بچا کے دنیا سے چلا گیا, اور میں اس کو کہہ رہا تھا لا وہ بدبخت ابھی نہیں, جب تک میری آخری سانس ختم نہیں ہو جاتی میں تیرے فتنے سے امن میں نہیں ہوں. اتنا ڈرتے تھے کہ کہیں ایمان سے ہم محروم نہ ہو جائیں, آخری وقت میں کہیں ہم سے ایمان چھین لینا نہ جائے. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے نبی صاحب نے فرمایا قرب قیامت میں ایک زمانہ آئے گا یصبح مؤمنا ویمسی کافرا, ایک آدمی صبح اٹھے گا ایمان والا ہوگا, رات سونے کے لیے بستر پہ جائے گا ایمان سے خالی ہوگا. اللہ اکبر. اللہ کے نیک بندے اپنے انوار و برکات کے ساتھ جس تیزی سے اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, یہ دنیا اپنے انجام کو پہنچا چاہتی ہے. جن کے دلوں میں اور پہاڑ کے برابر ایمان, وہ اتنے متفکر ہیں کہ جیسے ہر لمحے اتنے مرتد ہونے کا خوف ہو. اب ایسے حال میں ہم جیسے لوگ غفلتوں کی زندگی گزار رہے ہیں, دنیا کی عیش آرام میں پڑے ہوئے ہیں, جیسے ہمیں تو موت آنی ہی نہیں, یہ کتنی بڑی غفلت ہے. اللہ تعالی ہمیں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق دے, کہیں ہم بھی دھوکہ کھانے والے نہ بن جائیں اور آخرت کی تیاری سے غفلت برتنے والے نہ بن جائیں. اللہ تعالی ہمیں اس دنیا کے امتحان گاہ میں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور قیامت کے دن میں اللہ تعالی ہمیں کامیاب فرمائے. اس دن اعلان ہو جائے فلا بندہ کامیاب ہو گیا, آواز دی جائے گی, فرشتے کہیں گے فلاں کا بیٹا فلاں کامیاب ہو گیا, سعید ہوں گے وہ لوگ جو بخشے جائیں گے. اللہ تعالی ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے, اور دنیا کے ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ابھی دعا سے پہلے توبہ کے کلمات پڑھیں گے. بعض لوگ جو بیعت ہونا چاہتے ہیں ان کی طرف سے بھی پیغام ہے, اور بے گناہوں سے توبہ طائب ہونا چاہتے ہیں ان کی طرف سے بھی میسج ہے کہ توبہ کے کلمات پڑھنا چاہتے ہیں. تو جو بیعت کرنا چاہتے ہیں وہ بیعت کی نیت کر لے, جو آگے میں بیعت ہیں پہلے سے یا کسی اور شیخ سے وہ صرف توبہ کی نیت کر لیں, اور اگر بیعت کی تجدید کرنی ہو تو پھر توبہ اور بیعت دونوں کی نیت کر لیں, انشاءاللہ توبہ بھی ہوگی بیعت بھی ہو جائے گی. یہ نیت کر لیجئے کہ پچھلے گناہوں سے ہم نے سچی پکی توبہ کی اور آئندہ نیکوکاری کی زندگی گزارنے کا دل میں عہد اور ارادہ کیا. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد. یہ کلمات سب سے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب, اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا
عبده ورسوله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. अब इन कलिमात को पढ़ने से आप तो बताए हो चुकी हैं, बह तो चुकी हैं, चंद आमाल हैं जिनको बाकायदगी से करेंगी तो अल्लाह ताला दिल को मुनव्वर करेंगे। पहली बात है 100 मरतबा सुबह शाम दुरूद शरीफ पढ़ना, 100 मरतबा सुबह शाम इस्तिग़फ़ार पढ़ना, रोज़ाना कुरान मजीद की तिलावत करना, फिर चलते फिरते हर वक्त दिल में अल्लाह ताला का ध्यान रखना, और पांचवी बात कि सुबह शाम 15-20 मिनट फारिग होकर अल्लाह से लौ लगा कर बैठना और अपने दिल में अल्लाह को याद करना, इसको मुराकबा कहते हैं, जिक्र कल्बी कहते हैं। इंशाअल्लाह इन आमाल को आप बाकायदगी से करेंगी तो अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी रहमतें होगी और दिल को अल्लाह ताला नूर से मुनव्वर फरमाएंगे। इसकी मशक कर लीजिए, चुनाचे थोड़ी देर के लिए सब मुराकबा कर लें, आंखों को बंद कर लें, सर को झुका लें, दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उससे हट कट के अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद में डूब जाए। आह जाती है असर को खींच लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ऐ दुआ फरियाद कर अर्शे बरी को थाम के, ऐ खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे अय्याम के। खल्क के रांधे हुए दुनिया के ठुकराए हुए, आए हैं अब तेरे दर पर हाथ फैलाए हुए। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, तान देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, तान देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। रहम कर अपने न आईने करम को भूल जा, हम तुझे भूले हैं लेकिन तू न हमको भूल जा। खार है बदकार है डूबे हुए जिल्लत में है, जो भी है आका तेरे महबूब की उम्मत से है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए, सुभान रब्बी अल अल वहाब, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आल सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। ऐ करीम आका, हम आपके आजिज़ मिस्कीन बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, ऐबों की पर्दापोशी फरमा। अल्लाह हमारी निगाहों को पाक फरमा, दिलों को साफ फरमा, तीनों को अपनी मोहब्बत से लबरेज फरमा, अपने इश्क की आतिश हमारे सीनों में पैदा फरमा, हमारे अंगंग से अपने जिक्र को जारी फरमा, रोए रोए से अपने जिक्र को जारी फरमा, हड्डी हड्डी बोटी फोटी में अपनी मोहब्बत पैदा फरमा। करीमा का जो गुनाह हमने दिन में किए माफ फरमा, जो रातों में किए माफ फरमा, जो महफिल में किए माफ फरमा, जो तन्हाइयों में किए माफ फरमा, अल्लाह जो इरादे से किए वो भी माफ़ फरमा, जो बिना इरादे के हुए वो भी माफ़ फरमा, जो गुनाह याद हैं वो भी माफ़ फरमा, जो करके भूल गए वो गुनाह भी माफ़ फरमा। अल्लाह हमें गुनाहों की जिल्लत से महफूज फरमा और हमें ताआत की इज्जत नसीब फरमा, तक्वा तहारत की जिंदगी नसीब फरमा, रिज़्क़ हलाल अता फरमा, सिदक़ मक़ाल अता फरमा। ए अल्लाह आने वाले वक्त को गुजरे वक्त से बेहतर फरमा, आने वाली जिंदगी को गुजरी हुई जिंदगी का कफारा बना,
मेरे मौला अपनी मदद और अपनी नुसरत शामिल हाल फरमा। अल्लाह मेहरबानी के साथ जिल्लत से महफूज फरमा, इल्लत से महफूज फरमा, हमें किल्लत से महफूज फरमा। अल्लाह दोस्ती के रंग में दुश्मनी करने वालों से भी महफूज फरमा, जान माल की हिफाजत फरमा, इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, औलादों को नेकोकार बना, फरमा बरदार बना, माँ बाप की आंखों की ठंडक बना। जिन घरों में जवान बच्चे बच्चियां मौजूद हैं, अल्लाह उन बच्चों के मुस्तकबिल को रोशन फरमा, माँ बाप के लिए फर्ज अदा करने आसान फरमा। अल्लाह जो जिन्होंने दुआओं के लिए पैगाम दिए या हमसे तवक्कुआत रखते हैं, अल्लाह उन सबके दिलों की नेक मुरादों को पूरा फरमा, अटके कामों का होना आसान फरमा, उलझे कामों को अपनी रहमत से सुलझा। जो मर्द या औरतें अजदवाजी जिंदगी की परेशानियों में मुबतला हैं, अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ए करीम आका जब बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा। ये दीन के तलबगार हैं, अल्लाह उनके लिए दीन पर अमल करने के रास्ते हमवार फरमा। करीम आका अपने मकबूल बंदों और बंदियों की फहरिस्त में हमारा भी नाम शामिल फरमा। ए अल्लाह हमें बार बार अपने घर का दीदार अता फरमा, अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर की हाजिरी नसीब फरमा। करीम आका हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा। हमारे वालदैन अजीज अकारिब मशायख जो दुनिया से फौत हो चुके, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा, जिनकी आपने मगफिरत कर दी, अल्लाह उनको कुलूब के आला तरीन दरजात अता फरमा। क़यामत के दिन नबी अलैहिस्सलाम के हाथों हौज़े कौसर तक जहां अता फरमा। अल्लाह जन्नत में उनके कदमों में जगह नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।